ये जो मेरी पोएम है वैसे तो दोस्ती के ऊपर लिखी है, तो आप सभी लोग ये सोचेंगे कि दोस्ती के ऊपर तो कैसे लिखी होगी, मतलब तारीफ ही की होगी दोस्तों की, लेकिन तारीफ नहीं है, ठीक है, बिल्कुल शिकायत है दोस्तों से, ठीक है। मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, पोएम सुनाता हूँ आपको। सबसे पहले शीर्षक मैं आपको बता देता हूँ, खुलेआम दुश्मनी कर ले, खुलेआम दुश्मनी कर ले, यूं झूठी दोस्ती का दिखावा मत कर। खुलेआम दुश्मनी कर ले, यूं झूठी दोस्ती का दिखावा मत कर, डूबती कश्ती में बिठा कर, डूबती कश्ती में बिठा कर, मांझी बनने का छलावा मत कर, सामने से गले लगा कर। मतलब कुछ दोस्त ऐसे लेते हैं सामने से गले लगाते हैं, सामने से गले लगा कर पीठ में छुरा लगाने का इरादा मत कर। ए मेरे दोस्त मन में जो तेरे है दिल खोल के बता, ए मेरे दोस्त मन में जो तेरे है दिल खोल के बता, यूं झूठी खुशी का तमाशा मत कर। ए मेरे दोस्त खुलेआम दुश्मनी कर ले, यूं झूठी दोस्ती का दिखावा मत कर, दिखावा मत कर। मतलब दोस्त रहते हैं दिखावा करते हैं, लेकिन वो पीछे से दुश्मनी का काम करते हैं। आगे, मेरे भरे जख्मों को कुरेद कर, मेरे भरे जख्मों को कुरेद कर, बेवजह मलम लगाने का बहाना मत कर। मतलब वो जख्म, एक तरफ तो जख्म कुरेदते हैं और एक तरफ मलम लगाते हैं, पीछे से कालिक लगा कर फिर चमकाने का दिखावा मत कर, मेरे मन में आतिश लगा कर आपसे बुझाने का दिखावा मत कर। आतिश मतलब होती है आग, मतलब मन में आग लगा देते हैं वो और फिर पीछे से दिखावे का पानी डालते हैं। मेरे मन में आतिश लगा कर आपसे बुझाने का बहाना मत कर। आगे बहुत अच्छी लाइन है, ध्यान से सुनिएगा। मेरे दिल के राजों को बयां कर, मेरे दिल के राजों को बयां कर, राजदार बनने का दिखावा मत कर। मेरे दिल के राजों को बयां कर राजदार बनने का दिखावा मत कर। ए मेरे दोस्त तू सरेआम दुश्मनी कर ले, यूं झूठी दोस्ती का दिखावा मत कर, झूठी दोस्ती का दिखावा मत कर। आगे है, मेरी आँख में धूल झोंक कर, मेरी आँख में धूल झोंक कर फिर आंसू पोंछने का छलावा मत कर। मेरी असकाम मतलब कमियां, असकाम एक उर्दू वर्ड है, असकाम मतलब कमियों को बयां कर, मुझ पे झूठी दया का तमाशा मत कर। मेरे नाम को बदनाम कर, मेरे नाम को बदनाम कर, झूठा नाम बनाने का बहाना मत कर। ए मेरे दोस्त तू खुलेआम दुश्मनी कर ले, यूं झूठी दोस्ती का दिखावा मत कर, झूठी दोस्ती का दिखावा मत कर। 1 मिनट, अभी पोएम ख़त्म नहीं हुई, इसका दूसरा पार्ट। अभी तो मैंने बहुत ताने मारे हैं दोस्तों को, लेकिन कुछ दोस्त अच्छे भी रहते हैं, तो उनकी तारीफ़ करना यहाँ मैं नहीं रखूँगा, ठीक है। उनकी तारीफ़ करना बहुत ज़रूरी है जो अच्छे दोस्त होते हैं। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, अभी मैंने दोस्तों के बारे में बहुत बुरा कहा है, अब दोस्तों की बड़ाई करूँगा, जो दोस्त मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। सुनिएगा, मन में उठे हर सवाल का जवाब हो तुम, मन में उठे हर सवाल का जवाब हो तुम, खुली आँखों से देखा एक ख्वाब हो तुम। ध्यान से सुनिएगा, ये एक दोस्त के लिए बोल रहा हूँ मैं। मन में उठे हर सवाल का जवाब हो तुम, खुली आँखों से देखा एक ख्वाब हो तुम, मेरी आंखों में बसा एक संसार हो तुम, पतझड़ में आई बहार हो तुम, सावन की पहली फुहार हो तुम, अचानक बना अनकहा रिश्ता हो तुम, रूठे हुए को मनाने वाला फरिश्ता हो तुम, सच्चा दोस्त कहलाने वाला रिश्ता हो तुम। मतलब कुछ दोस्त होते हैं जिनके लिए कोई वर्ड नहीं है, कितनी तारीफ की जाए उनके लिए कोई कम नहीं है। जो टूटे हुए को बांध दे, गिरे हुए को मान दे, उदासीन को मुस्कान दे, तुम दोस्त हो वो जो घूमे हुए को पहचान दे, ऐसे मेरे सच्चे साथी हो तुम। विपदा में तुमने ही मुझे संभाला है, एक तरफ तो दोस्त बदनाम करते हैं और एक तरफ दोस्त जो रहते हैं विपदा में संभालते हैं। विपदा में तुमने ही मुझे संभाला है, तुम मल्हार हो मेरी कश्ती के, तुम मल्हार हो मेरी कश्ती के, मेरी डूबती कश्ती को तुमने ही मझधार से निकाला है, मेरी डूबती कश्ती को तुमने ही मझधार से निकाला है। आगे बहुत सुंदर वर्ड है, ध्यान से सुनिएगा। मेरे दिल चरखे की डोर हो तुम, मेरे दिल चरखे की डोर हो तुम, मन उपवन के वो मोर हो तुम, मन उपवन के वो मोर हो तुम, जो मन का मनोरंजन करे वो मनमोहक शोर हो तुम, वो मनमोहक शोर हो तुम।
तुम दिए हो प्रकाश हो घना आकाश हो, दोस्त के लिए बोल रहा हूँ, तुम दिए हो प्रकाश हो घना आकाश हो, जो निराशा को आशा में बदल दे वो प्रकाश हो। अब समय भी हो रहा है, 5 मिनट मेरे होने वाले हैं। अब अंत में क्या कहूँ, शब्दों की सीमा का तो पार है, लेकिन तेरी महिमा तो सागर से भी अपार है, दोस्त हो तुम मेरे, तुम ही से मेरा संसार है। तो दोनों टाइप के दोस्तों के लिए, अच्छे दोस्तों के लिए भी था, बुरे दोस्तों के भी था। धन्यवाद, आभार। रिकॉर्ड करें अपना वीडियो नोजोटो पर और दिखाएं अपना हुनर।